तो हो गया भी है, ठीक है। अच्छा हाँ, एक सिस्टम इसको और बंद करना है। बंद करना है तो कैसे क्या करें? वहीं पीछे ऊपर प्रेस से पीछे वाली लॉन्ग प्रेस। स्टैंड बाय करना पड़ेगा ना इसको। स्टॉप बेंड कर ले पहले। स्टॉप पेंट करिए। हाँ, पहले ये हो गया। 3 सेकंड करिए। छोड़ लो, कंफर्म करो, बंद हो गया। अब वो लॉन्ग प्रेस करो पीछे वाली। बड़ा नहीं, तुम्हारा स्टैंड बाई मांगेगा। देख लो 2 मिनट रुक के, काहे डंडा किए हो, मांग ले तो। एक बार दबा के छोड़ देंगे, अपने आप बंद हो जाएगा। बंद हो जाएगा, पूछ रहा है ना, देखिए आप। और अब वेंटिलेटर टर्न ऑफ कर बस दीजिए। यही तो पूछ रहे थे। तो अब एक्शन बाई तो पहले ही बता रहा था। तो वो स्टैंड बाय जो हम लोग किए हैं, वो तुम्हारे एक्शन वो बाई स्टैंड दूसरा बाय मांगता है। तरीका बदला हुआ है।